चलिए देखते हैं विच ऑफ द फॉलोइंग सेट आर फाइनाइट और इनफाइनाइट। फाइनाइट इनफाइनाइट मैंने बता दिया था, जिसमें एलिमेंट कैसे हो, फिक्स हो, निश्चित हो, वो फाइनाइट, और जिसमें एलिमेंट कैसे हो, अनिश्चित हो, कुछ कितने भी हो सकते हैं, वो इनफाइनाइट। तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं, आपको बताना है कि कौन सा फाइनाइट है, कौन सा इनफाइनाइट है। तो यहाँ देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है, नंबर दिए हैं 1 2 3 4 5 डैश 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 डैश, कहाँ तक दिए हैं, 100 तक दिए हैं। तो बताइए ये फाइनाइट होगा कि इनफाइनाइट होगा। तो इसका जो आंसर आएगा ये, क्योंकि इसमें जो एलिमेंट है वो फिक्स है, 100 तक है, 1 to 100 तक है, इसलिए ये कैसा सेट होगा, फाइनाइट सेट। ठीक है। अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया है, आपको क्वेश्चन दिया है 0 1 2 3 4 डैश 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 डैश। अब कहां तक, इसका कोई एंड पॉइंट है क्या, नहीं है, कितने भी हो सकते हैं, है ना। तो ये जो होगा ये कैसा सेट होगा, इनफाइनाइट सेट। थर्ड देखते हैं, सेट ऑफ द डे इन अ वीक। वीक में जो डे का सेट होता है वो कैसा रहता है, फाइनाइट रहता है या इनफाइनाइट रहता है। तो डेज जो होते हैं वीक में फिक्स होते हैं, 7 डेज होते हैं, 7 से ज्यादा नहीं होते हैं, है ना। तो इस ये जो सेट होगा ये कैसा सेट होगा, ये होगा फाइनाइट सेट। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया है, सेट ऑफ द पॉजिटिव इंटीजर ग्रेटर देन 99। 99 से ग्रेटर जो पॉजिटिव इंटीजर होते हैं उनका सेट बताना है कि वो कैसा होगा, फाइनाइट होगा या इनफाइनाइट होगा। तो पॉजिटिव नंबर ग्रेटर देन 99, 99 से ज्यादा तो बहुत से नंबर हो सकते हैं। अगर लेस देन पूछते हैं तो वो क्या होता कि वो फाइनाइट सेट होता, लेकिन यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, द सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर ग्रेटर देन 99। तो ये जो सेट होगा ये कैसा सेट होगा, इनफाइनाइट सेट। ठीक है, समझ में आया, फाइनाइट इनफाइनाइट। चलिए देखते हैं एक और कि विच ऑफ द फॉलोइंग एम्प्टी सेट बताना है आपको। एम्प्टी सेट क्या होता है, बता दिया कि ऐसा सेट जिसमें एक भी एलिमेंट, कोई भी एलिमेंट नहीं आता है, वो एम्प्टी सेट होता है। जैसे कोई एग्जांपल है, सेट ऑफ ऑल इवन प्राइम नंबर। जो इवन प्राइम नंबर्स होते हैं उनका सेट क्या होगा, एम्प्टी होगा कि नहीं होगा। तो बात करते हैं इवन प्राइम नंबर। अब प्राइम नंबर तो पता है कि प्राइम नंबर अ नंबर ओनली डिवाइडेड बाय हिमसेल्फ। अब प्राइम नंबर क्या होते हैं, सबसे छोटा प्राइम नंबर क्या होगा, 2 होगा, 3 होगा, 5 होगा। लेकिन यहाँ पे बात कर रहे हैं कैसे, इवन प्राइम नंबर। तो इवन प्राइम नंबर आ रहा है, इसका मतलब ये एम्प्टी सेट नहीं है, इज नॉट अ एम्प्टी सेट। ठीक है, क्यों नहीं है इसका एम्प्टी सेट, क्योंकि इवन प्राइम नंबर, तो एक इवन प्राइम नंबर उसमें आ रहा है। तो एम्प्टी सेट क्या होता है, जिसमें एक भी एलिमेंट नहीं आ रहा है, इसमें एक तो आ रहा है, इसलिए ये जो सेट होगा ये कैसा सेट होगा, ये एम्प्टी सेट नहीं होगा। सेकेंड देखते हैं, x such that x belongs to n। n फोर बता दिया था, n फोर नेचुरल नंबर होता है, 1 से लेके 1 से स्टार्ट होता है। अच्छा, उसमें जो कंडीशन दी है, जो x की वैल्यू है वो 2 और 3, 2 ग्रेटर देन 2 और लेस देन 3। अब ग्रेटर देन 2 और लेस देन 3 के बीच में कोई नेचुरल नंबर आता है क्या, नहीं आता है भाई। उन्होंने बोल दिया यहाँ पे, देखो कंडीशन दी है कि वो नंबर कैसा हो, नेचुरल नंबर हो, और ये कंडीशन दी है कि वो जो नेचुरल नंबर हो ग्रेटर देन 2 एंड लेस देन 3 है। तो 2 और 3 के बीच में कोई भी नेचुरल नंबर नहीं आता है, इसलिए ये जो सेट होगा ये सेट होगा एम्प्टी सेट। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं, सेट ऑफ दोज ऑड नंबर्स। ऑड नंबर का सेट है विच आर स्क्वायर ऑफ इवन नंबर, जिनका स्क्वायर क्या हो, इवन नंबर हो। हाँ, तो सेट ऑफ दोज ऑड नंबर्स विच आर स्क्वायर ऑफ इवन नंबर, जिनका स्क्वायर क्या हो, इवन नंबर। तो और ऐसा कौन सा सेट है, जैसे अपन 1 है, ऑड नंबर ले लिए, 3 5 7, अगर हम इसका स्क्वायर करें तो इवन नंबर मिलना चाहिए। तो 1 3 का कर देंगे 9, 5 का कर देंगे 25, 7 का कर देंगे 49, है ना। तो यहाँ देखिए कि जितने भी ऑड नंबर हैं उनका स्क्वायर करते हैं तो इवन नंबर नहीं मिलता, हमें क्या मिलता है, ऑड नंबर मिलता है ना। भाई क्वेश्चन में क्या बोला था, सेट ऑफ दोज ऑड नंबर है,
उनका स्क्वायर करा तो वो इवन नंबर ऐसा सेट होना चाहिए, तो जितना भी ऑड नंबर है उनका स्क्वायर करते हैं तो हमेशा ऑड नंबर ही मिल रहा है। दैट मीन्स यह जो सेट होगा ये सेट कैसा होगा, एम्प्टी सेट। ठीक है, समझ में आया एम्प्टी। चलिए देखते हैं क्लास 11 मैथ्स का आगे का टॉपिक, सबसेट। अब ये सबसेट क्या होता है ये देखते हैं। सपोज आपके पास में दो सेट हैं, जैसे ये ए सेट है, इस ए सेट में जो एलिमेंट आ रहे हैं वो क्या होंगे, ए बी सी डी एक्स वाई जेड, मतलब इंग्लिश अल्फाबेट के आ रहे हैं। अब बी सेट देखते हैं, बी में आपको दे दिया है ए ई आई ओ यू, ए ई आई ओ यू, ठीक है, ये दो सेट दे दिए हैं। अब हमें सबसेट देखना है, तो देखिए सबसेट क्या होता है, सबसेट का साइन ऐसा बनाते हैं अपन, ये सबसेट। देखिए सबसेट क्या होता है, जो बी के जो एलिमेंट है पूरे अगर ए में आ रहे हैं, बी सेट के एलिमेंट पूरे के पूरे अगर ए में आ रहे हैं तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि बी इज द सबसेट ऑफ ए। तो यहां देखते हैं अपन, देखो ए भी आ रहा है, ई भी, सभी अल्फाबेट आ जाएंगे, ए ई आई ओ यू, तो यहां हम बोल सकते हैं बी इज द सबसेट ऑफ ए। जो बी है वो इस ए का क्या है, सबसेट है। ठीक है, सबसेट समझ में आया, सबसेट क्या होता है। और एग्जाम और देख लेते हैं अपन कि ये ए इक्वल टू सेट दे दिया है, यहाँ पे दे दिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ये दे दिया। और यहाँ पे आपको बी एक सेट दे दिया है, बी सेट में क्या दे दिया है 1 3 5 7 9। अब देखिए ये बी के पूरे एलिमेंट किस में आ रहे हैं, ए में आ रहे हैं। अगर पूरे एलिमेंट ए में नहीं आते हैं तो वो सबसेट नहीं होता। यहाँ देखिए कि बी के पूरे एलिमेंट किस में आ रहे हैं, ए में आ रहे हैं, तो अपन उसको बोल सकते हैं बी इज द सबसेट ऑफ ए। ये सबसेट के लिए यूज किया जाता है, इस टाइप का साइन सबसेट के लिए यूज किया जाता है। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये जो होता है फाई क्या होता है, एम्प्टी सेट होता है। जो फाई होता है, फाई इज द सबसेट ऑफ, फाई जो होगा फाई इज द सबसेट ऑफ एवरी सेट। कोई भी सेट का जो फाई होगा, फाई क्या होगा, उसका सबसेट होगा। जैसे ये सेट दे दिया, इस सेट का फाई जो होगा एक सबसेट होगा। ठीक है, एक एग्जांपल से समझते हैं इसको। अब देखते हैं अपन कि आपको क्या दिया है, सबसेट बनाना है, कि आपको बताना है कि एक सेट है उसके कितने सबसेट बन सकते हैं और कौन कौन से बन सकते हैं। तो देखो राइट ऑल द सबसेट ऑफ द फॉलोइंग सेट। इस सेट के हमें सभी सबसेट फाइंड करने हैं। तो देखो सबसे पहले सबसेट बनाएंगे अपन ऑल, सॉल्व करा इसको, या लिखेंगे ऑल सबसेट ऑफ सेट 1 2 3। अब 1 2 3 के अपन सबसेट देखते हैं। सबसे पहले क्या आएगा, फाई लिखेंगे अपन, क्योंकि फाई क्या होता है, मैंने कल ही बताया था कि फाई क्या होता है, एक सबसेट होता है एवरी सेट का। फिर उसके बाद 1 होगा, फिर 2 होगा, फिर 3 होगा। ये सेपरेट अपन ने बना दिए। क्यों, सबसेट क्या होता है कि ये जो एलिमेंट इसमें सेट में आने चाहिए। अगर ये एलिमेंट इस सेट में आ रहे हैं, ये सेट इस सेट के एलिमेंट इसमें आ रहे हैं, तो ये जो होगा ये उसका इस सेट का क्या कहलाएगा, सबसेट कहलाएगा। बता चुके हैं ना। तो अपन ने 5 ले लिया, 1 ले लिया, 1 भी इसमें आ रहा है, 2 भी इसमें आ रहा है, 3 भी इसमें आ रहा है, और 1 2 ये सेट भी इसमें आ रहा है, इसलिए ये सबसेट होगा। 1 2 के बाद अपन क्या करें, 1 3 भी इसमें आ रहा है। फिर क्या हो सकता है 2 3 भी इसमें आ रहा है। ठीक है, 1 2 या 2 1 सेम ही होगा, इसलिए अपन सिर्फ 1 2 आ रहा है तो ये भी सबसेट है।
ये भी सबसेट है, ये भी देखो इसमें आ रहा है, ये भी इसमें आ रहा है, सभी इसमें आ रहा है। तो कितने सेट बन गए अपने? 1 2 3 4 5 6 7 और लास्ट क्या बनेगा? 1 2 3। 1 2 3 भी आ रहा है तो ये और उसका सबसेट ही होता है, जो सेट होगा उसका सबसेट है ना। तो 1 2 3 भी आ रहा है, तो टोटल कितने सेट बन गए? 8 बन गए, है ना। तो जब भी 3 एलिमेंट वाला एक ऐसा सेट जिसमें ऑन 3 एलिमेंट होते हैं तो उसके सबसेट निकालना है, तो वो कितने निकलते हैं? 8 निकलते हैं। कैसे? उसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं हम, 2 के ऊपर जितने एलिमेंट होते हैं उतने की पावर लगा देंगे, 2 टू द पावर 3, तो कितना आएगा? 8। तो ये 8 सबसेट अपन ने बना ली है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अपन। जैसे एक सिंपल लेके चलते हैं, जैसे बोल दिया आपको एक सेट है ए बी, इस ए बी में कितने बन सकते हैं सेट, तो वो देखते हैं। हाँ, वैसे बनना चाहिए कितना है, कितने एलिमेंट? 2 लेंगे और एलिमेंट कितने? 2 है, 2 टू दी पावर कितना हो गया? 4। तो इसके 4 सेट बनना चाहिए, 4 सबसेट बनना चाहिए। तो अपन यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व ऑल सबसेट ऑफ सेट ए बी। तो देखिए सबसे पहले क्या बनेगा? 5, ठीक है। फिर क्या बनेगा? ए, फिर क्या मिलेगा? बी, और फिर क्या आएगा? ए बी। देखिए ये 4 सबसेट बन गए, ठीक है। पहला 5, दूसरा ए, तीसरा बी और चौथा ए बी, ठीक। एक और एग्जांपल लेके चलते हैं अपन। जैसे आपको बोल दिया है ओनली 5, या ऐसा ब्रैकेट बना दिया है, या ऐसा लिखते हैं अपन 5। इस 5 के कितने सबसेट होंगे? इस 5 के कितने सबसेट होंगे? तो इस 5 का जो एक ही सबसेट होगा 5 का 5 होगा, तो इसका ओनली 1 सबसेट होता है, ठीक। एक और एग्जांपल लेके चलते हैं अपन। क्या? ए, एक सेट है ए, अब इसके सबसेट फाइंड करने हैं, तो इसके कितने सबसेट होंगे? देखिए 2 लिखेंगे और एलिमेंट कितने? 1 है, 2 टू दी पावर 1, तो कितने सबसेट बनेंगे उसमें? 2 बनेंगे। तो पहला क्या बन गया? 5 बन गया, और दूसरा क्या बन गया? ए बन गया। तो ये 2 सबसेट हो गए। आया सबसेट समझ में? चलिए, अभी अपन ने देखा कि सेट से सबसेट निकालना। अब अपने को सबसेट दिया है, उससे सेट बनाएंगे, है ना। अभी अपन ने सेट से देखा था सबसेट, हाँ, और अब सबसेट दिया है, इस सबसेट से हमें क्या बनाना है? सेट बनाना है। तो देखिए कैसे करेंगे। जैसे आपको यहाँ पे ये सबसेट दिए हुए हैं, पहले में 1 है, 1 2 है, 2 है, और ये क्या है आपका? 5 है ना। तो इजी है सबसेट से सेट बनाना कि पूरे एलिमेंट लिख लें अपन जितने आए हैं उसमें। जैसे इसमें क्या आ रहा है? 1 आ रहा है और ये 2 आ रहा है, बस ये 2 नंबर एलिमेंट आ रहे हैं, ये तो उससे ही सबसेट बन रहा है। तो इसका जो सबसेट होगा वो क्या होगा? 1 2। ऐसे ही अपन इसमें देखिए, इसमें क्या आ रहा है? पहले में 1, फिर 1 3, फिर 1 3 5, फिर 5 1, फिर 3, फिर 5, और ये टोटल कितने बन रहे हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8। 8 एलिमेंट रहता है, 8 सबसेट बनते हैं। तो उसके अंदर कितने एलिमेंट होते हैं? 3 एलिमेंट होते हैं। बता चुके हैं कि 2 टू द पावर 3 इक्वल टू क्या? 8। तो यहाँ पे जो 3 एलिमेंट कौन कौन से होंगे? जैसे 1 3 5, ये 1 3 5 सेट बन गया, इसी के पूरे सबसेट ये कहलाएंगे। जैसे इसमें 1 2 है, तो 1 2 के ये सबसेट होंगे। देखो 1 भी आ रहा है इसमें, 1 2 भी आ रहा है इसमें, 2 भी आ रहा है, और 5 तो एवरी सेट होता है। तो ये हो गया। तो ऐसे ही इसके भी निकाल लिए अपन ने, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अपन एक और सेट, यूनिवर्सल सेट, है ना। यूनिवर्सल सेट क्या होता है? एक ऐसा सेट जिसमें जितने भी सेट, उसके जो सेट बन रहे हैं वो पूरे एलिमेंट उसमें आ जाते हैं, तो वो यूनिवर्सल सेट होता है। एक एग्जांपल से समझते हैं। देखिए यहाँ पे ए एक सेट है, इसमें क्या दे दिया? 1 3 5 7, ठीक है। बी सेट है, बी में क्या दे दिया? 2 4 6 8। सी जो सेट है उसमें 1 2 3 4 5, और डी जो सेट है उसमें 6 7 8। इन चारों सेट का जो यूनिवर्सल सेट बनेगा, यूनिवर्सल सेट को यू से डिनोट करते हैं। अब यूनिवर्सल सेट में ऐसा बनाना है कि इन सभी के जो एलिमेंट है उस सेट में आ रहे हो। हाँ, तो क्या होगा कि देखिए 1 2
3 4 5 6 7 8, ये यूनिवर्सल सेट है। हाँ, इस यूनिवर्सल सेट के सबसेट ये होंगे। तो एक ऐसा सेट जिसमें जितने भी सेट है उसके पूरे एलिमेंट एग्जिस्ट करते हैं, तो वो कहलाता है क्या? यूनिवर्सल सेट। देखिए जैसे ये आ गया 1 3 5 7, तो 1 3 5 7 ये ए का सेट बन गया, तो मतलब ये यूनिवर्सल सेट का ये क्या हो गया? सबसेट हो गया। ये 2 4 6 8, तो 2 4 6 8 ये भी आ गया। तो कुल मिला के बात ये है कि ऐसा सेट जिसमें सभी एलिमेंट है जाए वो यूनिवर्सल सेट कहलाता है। ठीक, अब देखते हैं अपन यूनियन ऑफ सेट। सेट का यूनियन कैसे निकालते हैं? जैसे आपको यहाँ पे दे दिया है, दो सेट दे दिए, A इक्वल टू 1 2 3 और B इक्वल टू 3 4 5। हमें A यूनियन B निकालेंगे, A यूनियन B। अब A यूनियन B का मतलब क्या होता है कि इस सेट, दोनों सेट के एलिमेंट्स को हम एक साथ लिख लेंगे, है ना। लेकिन जो रिपीट हो रहे हैं उनको अपन ओनली वन टाइम लिखेंगे, वो यूनियन होगा। जैसे 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, फिर सेकंड सेट पे जाए तो 3 तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो ये 4 हो गया और ये 5 हो गया। तो ये A यूनियन B निकल गया आपका 1 2 3 4 5। ऐसे ही अगर आप B यूनियन A देखें, तो B यूनियन A क्या होगा? B यूनियन A, B में और A का यूनियन करना है। तो देखो पहले क्या आ गया? 3 हो गया, 4 हो गया, 5 हो गया, फिर 1 हो गया, फिर ये 2 हो गया और 3 तो अपन ने ऑलरेडी लिखा हुआ है। अब यहां देखिए कि A यूनियन B एंड B यूनियन A, इन दोनों को अपन ऑब्जर्व करते हैं तो देखिए कि ये पूरे के पूरे एलिमेंट इसमें आ रहे हैं और ये पूरे के पूरे एलिमेंट इसमें आ रहे हैं, तो मतलब ये दोनों एक दूसरे इक्वल सेट है। इसलिए A यूनियन B निकालें या B यूनियन A निकालें, दोनों आपस में क्या होते हैं? ऑलवेज इक्वल होते हैं। ठीक है, अब देखते हैं अपन इंटरसेक्शन ऑफ सेट। अब अभी यूनियन देखा, अब इंटरसेक्शन देखेंगे। तो इंटरसेक्शन के सेट में देखते हैं, सपोज आपको यहाँ पे दो सेट दिए हैं 1 2 3 और 3 4 5, इनका इंटरसेक्शन निकालना है। तो इंटरसेक्शन के लिए जो साइन होता है वो ऐसा होता है, उल्टा यू, A इंटरसेक्शन B। अब ये इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है? यूनियन में अपन ने क्या करा था कि सभी एलिमेंट को लिख दिए थे, जो कॉमन आया तो उनको वन टाइम लिखा था। इंटरसेक्शन में क्या होता है? जो दो एलिमेंट जो दोनों सेट में आ रहे हो, जैसे दोनों सेट में कौन से आ रहे हैं? यहाँ पे भी 3 आ रहा है, यहाँ पे भी 3 आ रहा है, तो 3 उसका क्या होगा? इंटरसेक्शन होगा। ठीक है, जो कॉमन आ रहे हैं उनको लिखा जाता है। चलिए अब देखते हैं अपन कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट। अब कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट कैसे निकालते हैं? देखिए, अगर आपको एक सेट दिया है, यूनिवर्सल सेट दिया है, यूनिवर्सल सेट में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ये एलिमेंट दिए हुए हैं यूनिवर्सल सेट में, और उन्होंने बोल दिया कि A एक सेट है, इसका एक सेट है, सबसेट है, इसमें एलिमेंट आ रहे हैं क्या? 1 3 5 7 9। ठीक है, कॉम्प्लीमेंट सेट का देखते हैं कि आपको एक यूनिवर्सल सेट दिया है, उसमें ये एलिमेंट दिए हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9, और यहाँ पे एक सेट दिया है जिसमें एलिमेंट दिए हैं 1 3 5 7 9। इसका कॉम्प्लीमेंट्री सेट निकालते हैं। तो कॉम्प्लीमेंट्री सेट क्या होता है? इसको डिनोट करते हैं A डेज से। हम किसका कॉम्प्लीमेंट्री सेट निकाल रहे हैं? A का। तो यहाँ पे क्या हो गया? A डेज। अब A डेज निकालेंगे तो देखिए कॉम्प्लीमेंट्री सेट में क्या करना है? जो A के एलिमेंट आ रहे हैं यूनिवर्सल सेट में उसको छोड़ के बाकी जो एलिमेंट बचता है वो कॉम्प्लीमेंट्री सेट। जैसे 1 आ रहा, 1 को छोड़ दिया, फिर ये 3 को छोड़ देंगे अपन, जैसे यहाँ पे ये 2 है ना, 1 आ रहा है, 1 को अपन छोड़ देंगे, 3 आ रहा है, 3 को छोड़ देंगे, 5 आ रहा है, 7 आ रहा है और 9। इनको छोड़ने के बाद ये सेट को, ये एलिमेंट को छोड़ने के बाद जो एलिमेंट बचता है वो अपना कॉम्प्लीमेंट्री सेट होता है। जैसे क्या बचा? 2 बचा, 4 6 8। ठीक है, 2 4 6 8, इनको ये क्या कहलाएगा? A का कॉम्प्लीमेंट्री सेट। ठीक है, A का कॉम्प्लीमेंट्री सेट। देखिए डिफरेंस ऑफ सेट देखते हैं। डिफरेंस ऑफ सेट में आपको देखिए क्या करना है कि A एक सेट दे दिया है जिसमें 2 3 4 5 6 7 एलिमेंट दे दिए, B एक सेट दे दिया है, B में क्या है? 3 5 7 9 11 और 30 दे दिया। आपको डिफरेंस ऑफ सेट निकालना है। डिफरेंस ऑफ सेट मतलब A माइनस B। ठीक है, अब डिफरेंस ऑफ सेट कैसे निकालते हैं? देखिए ध्यान से कि आपको
डिफरेंस ऑफ सेट में ऐसे एलिमेंट लिखना है जो ए में तो आ रहे हैं, ए के एलिमेंट बी में तो आ रहे हैं, जो बी में नहीं आ रहे हैं वो एलिमेंट लिखना। ए के वो एलिमेंट जो बी में नहीं आ रहे हैं वो लिखना। जैसे 2 देखिए बी में आ रहा है क्या? नहीं आ रहा, तो 2 को लिख देंगे। 3 बी में आ रहा है तो उसको छोड़ देंगे। 4 बी में आ रहा है क्या? नहीं आ रहा, तो 4 को लिख लेंगे। 5 आ रहा है, छोड़ देंगे। 6 नहीं आ रहा, 6 को लिख लेंगे। तो समझ गए कि ऐसे एलिमेंट जो जैसे a माइनस बी निकाला, तो a के ऐसे एलिमेंट जो b में नहीं आ रहे हैं, b सेट में नहीं आ रहे हैं, वो कहलाएगा आपका a माइनस बी। अब ऐसा देख लें अपन, b माइनस ए देख लेते हैं। b माइनस ए की मीनिंग क्या हुई कि b के ऐसे एलिमेंट जो a में नहीं आ रहे हैं वो लिखेंगे। जैसे 3 आ रहा है, नहीं लिखेंगे इसको। 5 आ रहा है, नहीं लिखेंगे इसको। 7 आ रहा है, नहीं लिखेंगे इसको। 9 आ रहा है, नहीं आ रहा, तो अपन 9 को लिख लेंगे। 11 आ रहा है क्या? नहीं आ रहा, 11 को लिख लेंगे। 13 आ रहा है क्या ए में? नहीं आ रहा है, तो 13 को लिख लेंगे। तो ये हो गया a माइनस बी और b माइनस ए डिफरेंस ऑफ सेट। तो ये हम देखते हैं प्रैक्टिकल प्रॉब्लम बेस्ड ऑन सेट थ्योरी। अगर इसमें क्या होता है, कुछ फॉर्मूले हैं तो देख लीजिए। अगर a और b, if a and b are finite set, ए और बी कैसे है? फाइनाइट सेट है, उसमें एलिमेंट है वो निश्चित है। तब क्या होगा? नंबर ऑफ ए यूनियन बी इक्वल टू होता है नंबर ऑफ ए के एलिमेंट, नंबर ऑफ बी के एलिमेंट, माइनस नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी। ठीक है, तो ये फॉर्मूला होगा। तो जब इफ ए एंड बी आर फाइनाइट सेट, तब क्या होगा? नंबर ऑफ A यूनियन B इक्वल टू A यूनियन B के जो एलिमेंट होंगे वो Na प्लस Nb, ऐसे A के सेट B के एलिमेंट का प्लस और ये इंटरसेक्शन से उसको माइनस कर देंगे, उसके इक्वल कर देंगे। ठीक है। अच्छा, दूसरी कंडीशन when A इंटरसेक्शन B, अगर A और B का इंटरसेक्शन क्या है? 5 आता है। A इंटरसेक्शन B का है, A इंटरसेक्शन B क्या आता है? 5 आता है। 5, तब क्या होगा? नंबर ऑफ A यूनियन B इक्वल टू होता है नंबर ऑफ A प्लस नंबर ऑफ B। यह क्या है? ये 5 है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं प्रैक्टिकल बेस्ड प्रॉब्लम ऑन सेट। जैसे आपको एक क्वेश्चन दिया है, इफ A एंड B आर 2 सेट है, A और B 2 सेट है, सच दैट A यूनियन B हैज 18 and A has 8 and B has 15 element, then find the number of element A intersection B। तो अपन ने पहले सॉल्व करते हैं इसमें। पहले गिवन दैट, अब देखिए क्या क्या दिया उन्होंने। यहां पे क्या दिया है? नंबर ऑफ A यूनियन B कितना दे दिया है? 18। फिर क्या दिया है? A कितना दिया है? 8, तो नंबर ऑफ A क्या 8 हो गया। देन नंबर ऑफ B कितना दिया है? 15 हो गया। और आपको फाइंड क्या करना है? नंबर ऑफ A इंटरसेक्शन B, ये आपको फाइंड करना है। ठीक है, हमने फॉर्मूला पढ़ चुके थे। क्या होता है फॉर्मूला? कि नंबर ऑफ A इंटरसेक्शन B इज इक्वल टू होता है नंबर ऑफ A प्लस नंबर ऑफ B माइनस नंबर ऑफ A यूनियन B। ठीक है, फॉर्मूले में इसका ट्रांसफर भी करके अपन निकाल सकते हैं। तो नंबर ऑफ A इंटरसेक्शन B इज इक्वल टू नंबर ऑफ A के कितने नंबर एलिमेंट है? 8 है। नंबर ऑफ B के एलिमेंट कितने हैं? 15 है। और नंबर ऑफ A इंटरसेक्स A यूनियन B कितना है? 18 है। हमें तो फाइंड करना है नंबर ऑफ A इंटरसेक्शन B। अब ये देखिए, इन दोनों को प्लस करेंगे, कितना होगा? 23 माइनस कितना हो गया? 8। तो नंबर ऑफ A इंटरसेक्शन B इज इक्वल टू, इन दोनों को माइनस करें
कितना आएगा 5। तो ये आपका आंसर आ गया। देखिए एक और क्वेश्चन लेके चलते हैं। क्या दिया है, इन अ ग्रुप ऑफ स्टूडेंट, एक स्टूडेंट का एक ग्रुप है जिसमें 100 स्टूडेंट नो हिंदी, 100 स्टूडेंट है, हमें नहीं पता कितने स्टूडेंट का ग्रुप है, उन्होंने बोल दिया कि 100 स्टूडेंट हिंदी जानते हैं, 50 स्टूडेंट क्या करते हैं, इंग्लिश जानते हैं, और 25 स्टूडेंट बोथ ईच, 25 स्टूडेंट बोथ ईच मतलब वो हिंदी भी जानते हैं और इंग्लिश भी जानते हैं। हमें क्या करना है, नो दैट आइदर हिंदी और इंग्लिश, ठीक है। फाइंड द नंबर ऑफ स्टूडेंट इन अ ग्रुप, हमें उस ग्रुप में जितने नंबर ऑफ स्टूडेंट है वो फाइंड करना है। यहाँ पे एक चीज समझो, यहाँ पे जब भी बोथ की मीनिंग निकलेगी तो बोथ की मीनिंग निकलेगी तो आप समझ जाना कि बोथ मतलब इन दोनों का इंटरसेक्शन वाला आ जाएगा। तो सबसे पहले हम इसको सॉल्व करते हैं। पहले 2 सेट बनाएंगे, पहले अब हिंदी है और इंग्लिश है तो अपन एक सेट लेंगे, क्या, H, ठीक है, H लेंगे। सेट H को हमने लिया सेट ऑफ स्टूडेंट हु नो हिंदी, हिंदी का जो सेट है जितने स्टूडेंट जानते हैं हिंदी उसको हमने H ले लिया। फिर E दूसरा सेट लिया, अ सेट ऑफ स्टूडेंट्स हु नो इंग्लिश। पहले हमने सेट डिफाइन कर दिया कि 2 सेट ले लिए, एक H है और एक E है। तो अब यहां देखते हैं अपन कि NH नंबर ऑफ स्टूडेंट, N की वैल्यू निकालते हैं, NH निकालते हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट हु नो हिंदी, तो कितने स्टूडेंट हैं, 100। फिर NE इंग्लिश कितने जानते हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हो गए इंग्लिश के लिए 50, और यहाँ पे क्या बोला है 25 नो बोथ ईच ऑफ द स्टूडेंट नो आइदर हिंदी और इंग्लिश, दोनों जानते हैं। तो ये हो गया NH इंटरसेक्शन E इक्वल टू कितना दे दिया है 25। और हमें फाइंड करना है कि इस ग्रुप में नंबर ऑफ स्टूडेंट फाइंड करना है। तो नंबर ऑफ स्टूडेंट फाइंड करना है मतलब आपको N नंबर ऑफ H यूनियन E आपको फाइंड करना है। हमें नंबर ऑफ H यूनियन E फाइंड करना है। तो हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे कि नंबर ऑफ H यूनियन E इक्वल टू होता है नंबर ऑफ H प्लस नंबर ऑफ E माइनस नंबर ऑफ H इंटरसेक्शन E। अब देखते हैं नंबर ऑफ H के कितने हैं 100 है, E के 50 और ये कितना है -25। ये कितना हो गया 150, 150 माइनस 25, तो ये कितना हो गया 125। तो उस ग्रुप में कुल कितने स्टूडेंट थे 125 स्टूडेंट थे, ठीक।